गाइस वेलकम बैक टू चैनल इंडियन सेफ्टी क्लासेस। गाइस आज हम लोग देखेंगे एसर जो कि हनीवेल का प्रोडक्ट है। IQ8 कंट्रोल पैनल में हम किसी भी डिवाइस को किस तरीके से डिसेबल और इनेबल कर सकते हैं। तो आप देखें हमारा ये डिवाइस है, इसमें डिसेबल दिखा रहा है जोन 4605। ओके, जोन 46 डिवाइस नंबर 05। ओके, तो हम जाएंगे डिटेक्टर पे। ठीक है, डिटेक्टर पे क्लिक करेंगे। पहले इसे ऑन लॉक कर लें, उसके बाद आप डिटेक्टर पर क्लिक करें। 46 आ गया, 5 आ गया, क्योंकि एक ही डिवाइस एक ही फॉल्ट था तो अपने आप वो नंबर सेलेक्ट कर लेगा। नहीं तो आपको यहाँ पर जोन नंबर 46 डालना पड़ता और डिवाइस का भी नंबर डालना पड़ता 5। ओके, देन इसको यहाँ ऑन लिखा हुआ है, इसको ऑन करेंगे एंड आपका डिवाइस ऑन हो चुका है। ठीक है, अब ये फॉल्ट आ गया है, अब इसको डिसेबल करते हैं। ओके, यहाँ डिटेक्टर पर क्लिक करेंगे 4605। ओके, और इसको कर देंगे यहाँ से ऑफ। देखिए अब हमारा डिवाइस डिसेबल हो चुका है, इसमें किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, थैंक यू, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।